हाय गाइस, नमस्ते। दिस इज़ पीयूष हनी। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ ब्लूटूथ स्पीकर। ये ब्लूटूथ स्पीकर का नाम है PG113। ये बहुत ही उम्दा स्पीकर है, बहुत ही अच्छा स्पीकर है। कम दाम में आपको बहुत अच्छा क्वालिटी का साउंड मिलेगा। आपको देख ही सकते हैं, मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। आप इसको खरीद सकते हैं ऑनलाइन पे भी जाके, फ्लिपकार्ट या दूसरा ऑनलाइन में जाके आप खरीद सकते हैं इसको, और शॉप में भी मिल सकता है, मे भी तो बहुत ही चीप में मिलेगा आपको ये। और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। मैंने रेड कलर ले लिया क्योंकि रेड कलर बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ डाटा वैल्यू मिल गया और इसमें FM भी आता है। जो स्पीकर है, स्पीकर से भी आप कर सकते हैं मोबाइल से। ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी है। मैं आपको अभी गाना सुना के दिखा देता हूँ। सुनिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ साथ शेयर भी कर दीजिए। तो देखिए साउंड। हाय गाइस, इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। चीप प्राइस में आपको मिल जाएगा। ये बहुत ही चीप है और मैं यही बोलूँगा कि आप लोग अगर इसको खरीदना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन में जाइए। स्नैपडील हो, फ्लिपकार्ट हो या क्लासिक हो। मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप ये सब ब्लूटूथ स्पीकर जो है आप ले सकते हैं। बहुत ही क्वालिटी होता है। मेरे पास JBL का भी है और बैकअप है।